गाइस, आज हमारा न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल नोटिफिकेशन को दबाओ और लाइक भी मार दें। ओके, आज हम करने वाले हैं विदाउट शॉटगन चैलेंज और विदाउट ग्लोबल चैलेंज। आप जानते हैं विदाउट ग्लोबल और शॉटगन चैलेंज मतलब हम लॉन्ग रेंज की गन नहीं ले सकते हैं, शॉटगन नहीं ले सकते हैं। और आप तो जानते हैं कि आप तो फ्री फायर के ओपी ले रहे हैं। और याद रखना, हम गिव अवे भी करने वाले हैं। चलो थोड़ा खेल लेते हैं। नोटिफिकेशन बेल को दबा और अपने पूरे 10 सब्सक्राइबर पूरे हो जाएंगे, फिर हम करेंगे कुछ अजूबा। मतलब कि हम देंगे गिव अवे 40 रुपीज़ का। 10 सब्सक्राइबर हो जाएंगे फिर जब आप 100 सब्सक्राइबर्स पूरे हो जाएंगे तब हम करेंगे डीजे आलोक का गिव अवे। आप जानते हैं डीजे आलोक गिव अवे कितना चलता है? डीजे आलोक तो सबको चाहिए, मेरे को ही नहीं चाहिए। डीजे लोग को सबको चाहिए क्योंकि अरे ये हमारी फ्रेंड की आईडी, मतलब हमारी आईडी है, हमने अभी बेची है, हमारे फ्रेंड मतलब दी है खेलने के लिए थोड़ी देर टाइम के लिए। तो फिर उसने बोला मैं ये रख लेता हूँ, तो वो दे देंगे ना। फिर अब हम करने वाले हैं कुछ अजूबा चैलेंज। और अजूबा चैलेंज का मतलब आप तो जानते हैं, अजूबा ओपी चैलेंज है ना। और ये सामने सब निकलेगा। थोड़ा सीरियसली खेल लेता था। मतलब शॉटगन में ये MP4 आती होगी, P19 आती होगी तो बोलना, P19 आती होगी तो बोलना। मेरे को लगता है P19 तो नहीं आती है भाई साहब। एक बहुत बेकार। और हम करने वाले हैं आज नो ग्लोबल चैलेंज। आपको लग रहा है कि P19 तो मैंने अभी तक एक भी किल नहीं करा है, और अब P19 हटाकर एक कैम की जगह ये ले रहे हैं। आपको लगता है कि P19 भी एक शॉर्ट गन है, लॉन्ग रेंज की गन से खेलने वाले हैं क्योंकि हमारा चैलेंज है। ये चैलेंज मैंने पूरा कर लिया और दिया हो गया, तो आप हमें लाइक ज़रूर मारना यार भाई। अरे आप सच्चे हो गए तो लाइक मारोगे, ऐसा नहीं चलता भाई। सब्सक्राइब भी कर दो यार प्लीज़, सब्सक्राइब कर दो बस, सब्सक्राइब। एक नॉक, भाई साहब एक शॉट्स लग गए सारे। भाई साहब 4 किल हो गए। आप तो जानते हैं हम भाई गिव अवे में आपको पार्टिसिपेट लेना है तो अभी से गिव अवे स्टार्ट नहीं है। बस आपको हम ये बता रहे हैं कि जो UID है आपकी वो कमेंट में लिख दे, क्योंकि हम अभी हमारे जो ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं उनको हम ले रहे हैं। जिसकी किस्मत ज़्यादा अच्छी होगी हमारे टॉप 10 लोग में से एक आ सकता है। देखते हैं तुम आते हो कि नहीं, ये मैंने आपसे पूछने के लिए करा है। और ये गिव अवे अच्छा गिव अवे लग रहा है मेरे को तो। और ये चलो रश मारते हैं।
चुपचाप रश मारेंगे। चुपचाप मारना चाहिए बट शायद तो ग्लोरी डाली मैंने ग्लोबल का नहीं करा, मैंने ग्लोबल का यूज़ नहीं करा, आप तो जानते हैं। पर ग्लोबल हाथ में भी चलती है। चैलेंज आपने देखा कैसा था चैलेंज, आप तो जानते हैं कैसा लगा आपको चैलेंज। और ये आपको कैसा लगा ये वीडियो, उसको सब्सक्राइब और लाइक्स मारना भूलना ना।